अगर हम फलों की बात करते हैं तो शायद ही कोई होगा जिसे आम खाना पसंद ना हो। तो चलिए आज हम आम से जुड़े कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखते हैं जो आपको जरूर पता होना चाहिए। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है ये आम के फल जो कि अभी दुनिया के लगभग सभी देशों में उगाए जाते हैं, इनकी शुरुआत आज से लगभग 5000 साल पहले पूर्वी एशिया में हुई थी और फिर ये धीरे धीरे दुनिया भर के सभी देशों में उगाए जाने लगे। फैक्ट नंबर 2, आपको जान के बेहद खुशी होगी कि आपके पसंदीदा फल आम का सबसे बड़ा उत्पादक देश हमारा भारत ही है। भारत में हर साल 18 मिलियन टन आम का उत्पादन होता है जो कि दुनिया के कुल उत्पादन का लगभग 50% है। फैक्ट नंबर 3, आपको यह तो जरूरी पता होना चाहिए कि आम के फल में विटामिन ए, सी, के, ई और बी के साथ साथ और भी बहुत तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं और ये सभी हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं। फैक्ट नंबर 4, इसे हम आम की प्रसिद्धता ही कह सकते हैं जिस वजह से भारत के साथ साथ पाकिस्तान और फिलीपींस का भी राष्ट्रीय फल आम ही है। फैक्ट नंबर 5, केवल भारत में ही लगभग 1500 तरह के आम उगाए जाते हैं।